अहमदाबाद प्लेन क्रैश का दर्द अभी तक हमारे दिलों से गया नहीं और अब एक और दिल दहला देने वाली खबर इस बार केदारनाथ से। आज सुबह 5:30 बजे केदारनाथ से गुप्त काशी जा रहा एरियन एविएशन का हेलीकॉप्टर क्रैश हो गया। इसमें सवार 7 लोगों की मौके पर ही मौत हो गई, जिनमें एक मासूम बच्चा भी शामिल था। हादसा हुआ घने जंगलों और खराब मौसम के कारण, जहां विजिबिलिटी बेहद कम थी। अब सवाल यह है, क्या पहाड़ों में उड़ानों की सुरक्षा वाकई पुख्ता है? क्या हमारी तीर्थ यात्रा अब खतरे से भरी है? ऐसी और जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।